हर रात ठीक 12 बजे पड़ोसी के घर से आती थी अजीब तरह की आवाज। आवेई नाम का लड़का जो पास ही रहता था, हर दिन ये आवाज सुनकर बेचैन हो जाता। वो सोचता आखिर वहाँ होता क्या है। सच जानने के लिए उसने दरवाजे पर एक टेप चिपका दी ताकि देख सके कोई अंदर आता जाता है या नहीं। लेकिन अगले दिन जब स्कूल से लौटा, टेप वैसी की वैसी थी, कोई हरकत नहीं। अब उसे शक गहरा गया। उसने मोबाइल को एक कपड़े सुखाने वाले हैंगर से बांधा और पाइप के रास्ते पड़ोसी के किचन की ओर बढ़ा दिया। वीडियो देखा तो रोंगटे खड़े हो गए। कमरा पूरी तरह खाली था, फिर भी आवाज आ रही थी। धीरे धीरे उसके घर में खून की गंध फैलने लगी और बाहर आवारा बिल्लियां मंडराने लगी जैसे किसी चीज का इंतजार कर रही हूँ। एक शाम जब वो स्कूल से लौट रहा था, उसने देखा अपने ही कमरे में हल्की सी रोशनी टिमटिमा रही थी। दिल की धड़कन तेज हुई। वो भागता हुआ ऊपर गया, कमरा खोला पर अंदर कोई नहीं था। फिर भी उसे यकीन था कोई तो आया था। वो कमरे की लाइट बंद करके अंधेरे में छिप गया। घड़ी ने जैसे ही 12 बजाए, फिर वही आवाज गूंजने लगी। डर के बावजूद उसने हिम्मत की,